ये जी एमएस के पेशेंट हैं, मल्टीपल स्क्लेरोसिस के, और ये हमारे पास काफ़ी देर से इनकी रिहेबिलिटेशन चल रही है। नरम गर्दन ढीली, फिर से बिल्कुल नरम, ढीला, बस उस तरफ कर दो, ऊपर कंधे, ठीक है। ये पे मैं जब पीछे पेन होती है ना, ठीक है, सोते हुए, हाँ हाँ, तब मुझे दर्द बहुत होता है। जो आपने वीडियो बनवा के दिखाई थी कि बगैर वॉकर के चल रहे थे, इधर ही हमारे हाथ में, हाँ, वो कैसे चल रहे थे? वो बस कैमरा ऑन था इसलिए चल रहे थे। अल्लाह अल्लाह का फजल हो गया। हाँ, बात है। अच्छा, तो उसका क्या बना, मुझे बताओ, पहले दिन से जब से हम आ रहे हैं तबीयत में कुछ बेहतरी हुई है? हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ सुलमान फ़िरोज़। आज की इस वीडियो में जी हम आपको एडजस्टमेंट दिखाने वाले हैं मुनीबुर रहमान साहब की। ये जी एमएस के पेशेंट हैं, मल्टीपल स्क्लेरोसिस के, और ये हमारे पास काफ़ी देर से इनकी रिहेबिलिटेशन चल रही है। आज इन्हें ज़रा एडजस्ट करते हैं और उसके बाद इन्हें देखते हैं कि इनकी तबीयत कैसी है। आप जनाब उल्टा लेटेंगे ज़रा, ढीला फोल्ड करेंगे, फोल्ड फोल्ड फोल्ड, बिल्कुल नरम, फोल्ड, बिल्कुल रिलैक्स्ड, कंधे ढीले, बिल्कुल नरम, सांस बाहर करके, फिर से, फिर से, फिर से, बिल्कुल नरम, छोड़ देंगे गर्दन, चेहरा नीचे नीचे नीचे, बिल्कुल रिलैक्स्ड, एक तरफ बिल्कुल ढीला, बस बिल्कुल नरम, बिल्कुल नरम, ढीला, बिल्कुल रिलैक्स्ड, ठीक है। दूसरी तरफ सीधा लेटेंगे, ये याद है ना, नीचे, बिल्कुल रिलैक्स, दांत आपस में जोड़ लेंगे, आपस में, हाँ, बिल्कुल नरम, गर्दन ढीली, आंखें खुली, हाथ पकड़ लो, हाँ बस ऐसे, लंबा सांस बाहर निकालेंगे, बस ढीला, बस उस तरफ कर दो, लंबा सांस बाहर, बस बैठेंगे ज़रा आराम से, ध्यान से पीछे पीछे होकर बैठे थोड़ा, बिल्कुल रिलैक्स, ऊपर देखेंगे, ऊपर ऊपर कंधे, ठीक है। सर नीचे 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 नीचे, बिल्कुल रिलैक्स, पूरा नीचे देखेंगे, नीचे, हाँ, ऊपर देखें, जी मुनीबुर रहमान साहब, क्या हालात है? अच्छा अच्छा, अच्छा लग रहा है? किसी जगह दर्द दुर्द तो नहीं करवाते? अच्छा, मुनीब जब हमारे पास पहली दफ़ा आए ना, इन्हें 4 मंथ हो गए, 4 मंथ हो गए ना आपको हमारे पास आते हैं? हाँ, इन्हें 4 मंथ हो गए। जब भी पहली दफ़ा आए तो बड़ी मुश्किल से चलते थे, ये इनकी वॉकर है। तो जब शुरू में ये आए तो इनसे चलने में बड़ा मुश्किल था और काफ़ी दिक्कत थी ना। अब दुश्वारी ये है कि ये वॉकर तो अभी भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर मैं इन्हें चला सकूँ वीडियो, तो ये अगर वीडियो हम इनकी बनाते हैं, इनके साथ ही मसला है, अगर हम इनकी वीडियो बनाते हैं बिल्कुल ठीक चलते हैं, बिल्कुल सही वॉकर छोड़ के बिल्कुल अपने कदम प्रॉपर उठा के चल सकते हैं। लेकिन जैसे ही कैमरा बंद होता है तो ये आपका दोबारा से वॉकर पे चलना शुरू हो जाते हैं। ऐसे ही मुनीब, क्या वजह है इसकी? खुद सुस्ती है या वैसे ही दिल करता है वॉकर पकड़ने का? ये सुस्ती नहीं, ये पे मैं जब पीछे पेन होती है ना, ठीक है, सोते हुए, हाँ हाँ, तब मुझे दर्द बहुत होता है। उस वजह से भी चलते हैं? हाँ, अच्छा, अभी भी अगर चाहो वॉकर छोड़ के चल सकते हैं? चल लूँगा। तो वो जो मुझे आपने वीडियो बनवा के दिखाई थी
कि बगैर वॉकर के चल रहे थे इधर ही हमारे हाथ में? हाँ वो कैसे चल रहे थे? वो बस बस कैमरा ऑन था इसलिए चल रहे थे। अल्लाह अल्लाह का फजल हो गया था। हाँ बात है। अच्छा तो उसका क्या बना, मुझे बताओ पहले दिन से जब से हम आ रहे हैं हाँ तबीयत में कुछ बेहतरी हुई है? हाँ जी। क्या बेहतरी है? फिर ये जो साइकिल चलाता हूँ ना हाँ उससे ना मेरी ये टांगे पहले पहले हार्ड थी, ठीक है, वो लूज हुई हैं। टांगे काफ़ी लूज हुई हैं। हाँ जी। चलो ठीक हो गया। ठीक है मुनीब, आपसे इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होती है। ओके।